guys, welcome to my channel. So आज मैं जाने वाली हूँ मanthoka। रैर, हम कहाँ पे जाने वाले हैं? हम जा रहे हैं अभी मanthoka वाटरफॉल। मanthoka वाटरफॉल के बाद हम जाएंगे खपलू। खपलू में कुछ अट्रैक्शंस हैं, म्यूजियम्स हैं, वो देखेंगे, फोर्ट्स। उसके बाद खपलू में नाइट है। ओके, सो आपको हम मिलते हैं वाटरफॉल के अंदर और जो भी हमें नजर आएगा वो आपको बता देंगे। ओके, सो गाइस हम पहुंच गए मanthoka वाटरफॉल। सो अभी हम अंदर जाने वाले हैं। सो अंदर मिलते हैं। सो गाइस हम आ गए मanthoka वाटरफॉल के अंदर। तो यहाँ पे वाटर पानी नीचे है। सो आपको हम मिलते हैं स्विमिंग सूट में। हम स्विमिंग सूट भी लाए हैं अपना। सो अभी हम आपको मिलते हैं स्विमिंग सूट के। गाइस अभी हमने पूरा हम करके आ गए हैं। मुझे बहुत ठंडी लग रही है। हमें ना उस वाटरफॉल के अंदर भी गए थे। तो अभी हमें थोड़ी भूख लगी है और बस हम ये सब खा के रेडी हो जाएंगे और फिर चले जाएंगे दूसरी जगह पर। तो गाइस हम आ गए हैं बाहर। मैं अब ठीक हुई हूँ थोड़ी। मेरे पूरे लिप्स ना बहुत ब्लैक हो रहे हैं। सो अभी बस हम रेडी हो रहे हैं। मैं तो वगैरह पहनी है वापस सेम और मैंने अपना स्विमिंग सूट तैयार किया है। तो अभी हम जा रहे हैं, मुझे नाम नहीं पता। तो हम वहाँ पे पहुँच के मैं आपको वहाँ पहुँच के आपको बता दूँगी उसका नाम क्या है और हम आपसे बात मिलते हैं। सो गाइस अभी हम आ गए हैं खपलू के व्यू पॉइंट में। सो हम जा रहे हैं खपलू और हम उसके व्यू पॉइंट पे आ गए हैं। मैं आपको उसका व्यू दिखाती हूँ, आप ये देख सकते हो। ये देखें, ये वाला मुझे बहुत अच्छा लगा। कैन यू सी इट? पूरी बर्फ है, राइट। अभी हम मजे लेंगे। ठंडी हवा आ रही है। सो अभी मुझे मजे आ रहे हैं। तो अभी मैं आपको मिलती हूँ बाद में। मुझे बहुत मजे आ रहे हैं। सो मैं ये टाइम तो मिस नहीं कर सकती। सो मैं आपसे बाद में मिलती हूँ। तो गाइस हम पहुँच गए हैं। ये रूम है, ये मेरे भाई का, ये मेरे दो भाइयों का रूम और मेरे मम्मा पापा और मेरा रूम बन रहा है। मैं आपको जब मैं उधर चली जाऊंगी फिर मैं आपको बता दूंगी। सो गाइस अभी हमारा डिनर आ गया है। मैं आपको दिखाती हूँ। ये आप देखिए, चिकन शाशलिक है और ये कढ़ाई नान, बाकी बिरयानी आने वाली है। सो अभी हम ये खाएंगे तो आपको हम रूम में मिलते हैं। सो गाइस अभी हम आ गए हैं रूम के अंदर। सो मैं आपको रूम का टूर बताऊंगी अभी। ओके, सो मैं आपको टूर बताती हूँ। मम्मी पापा और मेरा मम्मा और पापा और ये सिर्फ ऐसे निखिल अपने रूम में से। और ये था टूर और बाथरूम भी है उधर। सो ये टूर है और ये मैं आपको दिखाती हूँ, ये वाली लाइट। सो मुझे ये वाली लाइट बहुत अच्छी लगती है। ये मैं रात को जलाकर सोऊंगी। सो इतनी थी हमारी वीडियो। प्लीज़ हिट द बेल आइकन टू सब्सक्राइब, लाइक, शेयर एंड एवरीथिंग। बाय।